Bismillahir Rahmanir Rahim. I hope you will be fine. As I am teaching you the subject hydrology, today we will have our lecture number 6. In lecture number 6, we will study about solar radiation. So, what is solar radiation? Whatever heat we received by the earth is reflected in the solar energy. The only source of heat energy for earth system is the sun. Depending upon the shape, rotation, angle of inclination of earth, it is visualized that solar energy received by earth is changing from time to time and from point to point. The solar radiations come to the earth's surface is in the form of high temperature radiation. The fraction of the total incoming radiation which is reflected back by the earth is called the albedo. A part of this radiation may be intercepted by the cloud, but most of it is reflected back into the space. Under average conditions, the albedo of the earth as a whole is about 40%, and the remaining of this is the remaining of the 60% is a small part is absorbed in the atmosphere, but the bulk is absorbed in the earth's surface. This diagram shows you the Earth's energy budget, that the solar the incoming solar energy is 100%. Out of 6% is reflected by the atmosphere, 20% is reflected by the clouds, and 4% is reflected from the Earth's surface. Here also 16% is absorbed by the atmosphere, 3% is absorbed by the clouds, while the remaining 51% from the albedo is absorbed by the land and oceans, and the remaining is reflected again towards the atmosphere. Solar radiations, the solar energy received by the sun is the maximum at the equator and decreases towards the pole, because as we move from the equator towards the pole, the height increases. So that's why with the increase in height or latitude, the energy, solar energy we received decreases as we move from equator towards the pole side. The deviation in solar energy are of the following. It is the diurnal variation, seasonal variation, and regional variation. These are the three different types of variations which solar energy have. The units of for radiation flux per unit area are either joules per square centimeter or milliwatt hours per square millimeter. Jo unit hai radiation ka, yani ke jo total radiation hai, ya jo maximum flux radiation, flux se murad hai jo total radiation ya maximum radiation hai, उसको जो है हम पर यूनिट एरिया के हिसाब से आइदर जूल्स पर स्क्वायर सेंटीमीटर में जो है इसको जो है काउंट करते हैं, या मिलीवाट्स आवर पर स्क्वायर सेंटीमीटर के हिसाब से इसको जो है हम काउंट करते हैं. इन सम कंट्रीज कैलोरीज पर स्क्वायर सेंटीमीटर इज डिजाइनेटेड एज लैंगले, एंड द कोरिस्पोंडिंग यूनिट ऑफ रेडिएशन फ्लक्स इज लैंगले पर मिनट. बास कंट्री के अंदर जो है कैलोरीज पर स्क्वायर सेंटीमीटर जो है यूज किया जाता है, और उसको जो है डिजिग्नेट किया जाता है बाय लैंगले, यानी कि उसको जो पर स्क्वायर कैलोरीज पर स्क्वायर सेंटीमीटर है उसको जो है लैंगले कहते हैं. और जो करस्पॉन्डिंग यूनिट है रेडिएशन का, जो फ्लक्स है रेडिएशन फ्लक्स का, तो वो हमारे पास कहलाता है लैंगले पर मिनट. The intensity of direct solar radiation at normal incidence is measured with an instrument called a fluorimeter. जो intensity है direct solar radiation की normal incidence के ऊपर, उसको जो अगर आप measure करना चाहते हैं, उसको जो है आप इस instrument से के through जो है measure कर सकते हैं, जिसको जो है हम fluorimeter कहते हैं. The principal exposure requirements of this instrument are that it should be free from obstruction to the solar beam at all times of day and season of the year.
जो प्रिंसिपल है इस इक्विपमेंट को यूज़ करने का, इंस्ट्रूमेंट को यूज़ करने का, वो ये है कि जो है जो एक्सपोजर है, रिक्वायरमेंट है इसके लिए, इस इंस्ट्रूमेंट के लिए, इट शुड बी फ्री फ्रॉम ऑब्स्ट्रक्शन, यानी कि वो जो है फ्री फ्रॉम ऑब्स्ट्रक्शन होना चाहिए टू द सोलर बीम ऑल टाइम्स ऑफ द डे, पूरे दिन जितना भी टाइम है वो जो है इसके सामने कोई ऑब्स्ट्रक्शन नहीं होना चाहिए, और पूरे जो है सीजन ऑफ द ईयर, पूरा सीजन ऑफ द ईयर इसके अंदर जो है ऑब्स्ट्रक्शन इसके सामने जो है नहीं आना चाहिए. द साइड शुड बी चूजन सो दैट इंसिडेंस ऑफ फॉग, स्मोक एंड एयर बॉर्न पोल्यूशन इज एज लेस एज पॉसिबल इन दैट एरिया. सो इस इंस्ट्रूमेंट को जो है यूज करने के लिए आपने ऐसा साइड जो है यूज करना है जहाँ पर आपके पास फॉग, स्मोक, एयर बॉर्न पोल्यूशन जो है उस वो कम से कम उसका जो है अगर होने का खतरा हो, यानी कि वहां पर जो है बिल्कुल ना होने के बराबर हो. द बायोमेटेलिक एक्नियोग्राफ इज यूज्ड फॉर मेजरमेंट ऑफ ग्लोबल रेडिएशन फ्रॉम सन एंड स्काई ऑन हॉरिजॉन्टल सरफेस. जो बायोमेटेलिक एक्टिनोग्राफ है इसको जो है यूज किया जाता है मेजरमेंट ऑफ ग्लोबल रेडिएशन के लिए फ्रॉम सन and sky on the horizontal surface. In this measure instrument, a mechanical linkage is used to record the temperature difference between a black coated bimetallic strip exposed to solar radiation and two similar bimetallic strips painted white. इस instrument के अंदर एक mechanical linkage होता है, उसको जो है use किया जाता है जो कि record करता है temperature difference को बिटवीन ब्लैक कोटेड बायोमेटेलिक स्ट्रिप जो कि एक्सपोज होता है सोलर रेडिएशन को, एंड उसी तरह जो है टू सिमिलर बायोमेटेलिक स्ट्रिप होती है जो कि वाइट पेंटेड होती है. बिकॉज ऑफ लार्ज मास ऑफ द बायोमेटेलिक स्ट्रिप द रिस्पॉन्स टाइम ऑफ द इंस्ट्रूमेंट इज लार्ज एंड इंस्ट्रूमेंट इज ओनली सुटेबल फॉर द पर्पज ऑफ ऑब्टेनिंग एस्टीमेट्स ऑफ डेली टोटल्स. चूंकि हमारे पास जो है जो लार्ज मास होता के ऊपर जो है बायोमेटेलिक स्ट्रिप होते हैं तो जो रिस्पांस टाइम है इस इंस्ट्रूमेंट का वो लाभ बहुत ज़्यादा होता है, यानी कि बहुत ज़्यादा टाइम के अंदर जो है ये रिस्पांस करता है, ठीक है. और इस इंस्ट्रूमेंट ये जो इंस्ट्रूमेंट थी ये ओनली सूटेबल है अगर आप जो है उसको यूज़ करते हैं फॉर द पर्पज ऑफ ऑब्टेनिंग एस्टीमेट्स ऑफ डेली टोटल्स, यानी कि डेली हिसाब से डेली टोटल अगर आप कैलकुलेट करना चाहते तो जिसका हिसाब के हिसाब के लिए आपके पास जो है मौजूद है. अच्छा, उसके बाद टेम्परेचर. टेम्परेचर क्या है? द डिग्री ऑफ हॉटनेस और कोल्डनेस इज कॉल्ड टेम्परेचर. जो हमारे पास डिग्री है हॉटनेस की कि कितनी हमारे पास गर्मी है या कोल्डनेस की कितनी हमारे पास सर्दी है उसको जो है उसको उसकी डिग्री को मेजर करने के लिए हम हमारे पास जो डिग्री है उसको जो है हम कहते हैं टेम्परेचर. इट्स यूनिट्स ऑफ मेजरमेंट आर डिग्री सेंटीग्रेड एंड डिग्री फारेनहाइट, ठीक है, या डिग्री सेल्सियस, ठीक है. तो जो है हमारे पास के जो यूनिट्स है वो हमारे पास डिग्री सेंटीग्रेड हम यूज़ करते हैं, डिग्री फारेनहाइट जो है इसके लिए हम मेजरमेंट के लिए यूज़ करते हैं. टेम्परेचर वेरिएशन, देयर आर थ्री टाइप्स ऑफ टेम्परेचर वेरिएशन, डिग्री वेरिएशन ऑफ टेम्परेचर, सीजनल वेरिएशन, रीजनल वेरिएशन ऑफ टेम्परेचर. थ्री टाइप्स के हमारे पास जो है टेम्परेचर वेरिएशन अगर होती हैं नॉर्मली तो इसके अंदर हमारे पास डेली वेरिएशन जो है टेम्परेचर के अंदर हमारे पास अगर हो सकती है कि नहीं, यानी कि रोजाना के हिसाब से हमारे पास टेम्परेचर के अंदर उतार चढ़ाव जो है हो सकता है. सीजनल वेरिएशन होती है यानी कि सीजन के अंदर हमारे पास जो है टेम्परेचर कम ज़्यादा हो सकता है, और या रीजनल वेरिएशन ऑफ टेम्परेचर यानी कि रीजन्स के हिसाब से हमारे पास टेम्परेचर के अंदर जो है वेरिएशन अगर हो सकती है. डेली वेरिएशन ऑफ टेम्परेचर क्या है? द डेली वेरिएशन ऑफ टेम्परेचर इज डिपेंडेंट ऑन द एलिवेशन ऑफ द सन, द क्लाउड कवर एंड द विंड स्पीड. जो डेली वेरिएशन है टेम्परेचर की वो डिपेंड करता है एलिवेशन ऑफ सन के ऊपर, क्लाउड्स कवर के ऊपर और विंड स्पीड के ऊपर. The variation of temperature is large in low latitudes and small in high latitudes with the result that is daily variation decreases from equator towards pole. जो variation है temperature का वो large होता है low altitudes के ऊपर और small altitudes के ऊपर जो है वो जो है small होता है high altitudes के ऊपर. जो result है
वो डेली वेरिएशन का डिक्रीज होता है फ्रॉम इक्वेटर टुवर्ड्स पोल, यानी कि आप अगर इक्वेटर से टुवर्ड्स पोल की तरफ मूव करते हैं तो जो रिजल्ट है डेली वेरिएशन का तो वो जो है डिक्रीज होता है। द क्लाउड्स रिड्यूसेस द रेडिएशन कमिंग टू डाउन ड्यूरिंग द डे एंड आउटगोइंग रेडिएशंस ड्यूरिंग द नाइट। जो क्लाउड्स है वो रिड्यूस करती है रेडिएशन जो कि सन से जो है नीचे आती है डे के दौरान, और जो कि वापस जो है आउटगोइंग करती है रेडिएशन, वो रेडिएशन जो रात के वक्त जो है ऊपर जाती है, तो ये इनको जो है रिड्यूस करता है। ऑन अ क्लाउडी डे द मैक्सिमम टेम्परेचर इज लोअर एंड द मिनिमम टेम्परेचर हायर देन ऑन नॉर्मल ब्राइटर डे। क्लाउडी डे के ऊपर हमारे पास जो मैक्सिमम टेम्परेचर है वो लोअर होता है और जो मिनिमम टेम्परेचर होता है वो हायर होता है नॉर्मल ब्राइटर डे के हिसाब से बनिस्बत। ऑन विंडी डेज द टेम्परेचर ऑन ग्राउंड सरफेस इज लोअर देन ऑन काम डेज बिकॉज द ग्रेटर मोबिलिटी ऑफ एयर अलॉन्ग द वर्टिकल एक्सिस रिजल्ट इन ग्रेटर हीट एक्सचेंज विद द अपर एटमॉस्फेरिक लेयर। विंडी डे के ऊपर हमारे पास जो टेम्परेचर होता है ग्राउंड सरफेस के ऊपर वो हमारे पास लोअर होता है आम दिनों की बनिस्बत, क्योंकि जो एयर की ग्रेटर मोबिलिटी है उसकी वजह से जो कि अलॉन्ग द वर्टिकल एक्सिस जो है मूव करती है, एज ए रिजल्ट हमारे पास जो है ग्रेटर हीट एक्सचेंज जो है वो होता है अपर एटमॉस्फेरिक लेयर्स के अंदर। सो रिजल्ट हमारे पास जो है और विंडी डे हमारे पास जो ग्राउंड सरफेस का टेम्परेचर होता है वो लोअर होता है बनिस्बत आम दिनों के। सीजनल वेरिएशन क्या है? द सीजनल वेरिएशन इज इन रेनफॉल एंड विंड आल्सो अफेक्ट द टेम्परेचर। सीजनल वेरिएशन जो है अगर आपके पास जो है रेनफॉल हो रही है या विंड है तो उसके अंदर भी जो है ये अफेक्ट होती है। ड्यूरिंग द रेनी सीजन द क्लाउड कवर इज लार्ज विद द रिजल्ट दैट लेस रेडिएशन इज रिसीव्ड बाय द अर्थ। रेनी सीजन के अंदर हमारे पास जो है ज़्यादातर जो हमारे पास क्लाउड कवर होता है तो वो हमारे पास जो रेडिएशन है उसको जो है एब्जॉर्ब कर लेता है, एज रिजल्ट हमारे पास जो है कम रेडिएशन जो है अर्थ सरफेस तक जो है रिसीव होती है, तो उसकी वजह से हमारे पास जो है टेम्परेचर के अंदर जो है वेरिएशन अकर होती है। एनुअल माइग्रेशन ऑफ वास्ट मासेज ऑफ एयर आल्सो ब्रिंग्स अबाउट हॉरिजॉन्टल हीट एक्सचेंज एंड दस अफेक्ट द एनुअल रेंज ऑफ टेम्परेचर वेरिएशन। जो एनुअल माइग्रेशन होती है वास्ट मासेज की एयर ऑफ एयर की वो आल्सो जो है ब्रिंग्स करती है जो कि अबाउट हॉरिजॉन्टल हीट एक्सचेंज को जो है अफेक्ट करती है, और उसकी वजह से हमारे पास जो एनुअल रेंज ऑफ टेम्परेचर वेरिएशन है वो से अफेक्ट होता है। रीजन वेरिएशन ऑफ टेम्परेचर क्या है? सिंस द अमाउंट ऑफ नेट रेडिएशन डिक्रीजेज विद द इंक्रीजिंग लैटिट्यूड द टेम्परेचर टेंड्स टू बी हाईएस्ट एट द इक्वेटर एंड डिक्रीज टूवर्ड्स द पोल। चूंकि हमारे पास जो अमाउंट ऑफ नेट रेडिएशन है वो डिक्रीज होता है विद इंक्रीजिंग लैटिट्यूड, सो उस वजह से हमारे पास जो टेम्परेचर है वो हाईएस्ट होता है एट द इक्वेटर और डिक्रीज होता है टूवर्ड्स द पोल जब हम मूव करते हैं। मेजरमेंट ऑफ टेम्परेचर आप किस तरह करते हैं? द टेम्परेचर इज मेजर्ड विद द हेल्प ऑफ थर्मोमीटर्स। थर्मोमीटर्स के जरिए हम जो है टेम्परेचर को जो है मेजर करते हैं। हियर आर टू टाइप्स ऑफ थर्मोमीटर्स, मैक्सिमम थर्मोमीटर दैट इज मर्करी टाइप थर्मोमीटर एंड मिनिमम थर्मोमीटर दैट इज अल्कोहलिक टाइप थर्मोमीटर। ठीक है, टू टाइप्स हमारे पास थर्मोमीटर होता है, एक हमारे पास मर्करी टाइप थर्मोमीटर होता है जिसके थ्रू हम मैक्सिमम टेम्परेचर मेजर करते हैं, और एक हमारे पास अल्कोहलिक थर्मोमीटर होता है जिसके अंदर हम मिनिमम टेम्परेचर जो है वो मेजर करते हैं। इन ऑर्डर टू मेजर द एयर टेम्परेचर प्रॉपरली थर्मोमीटर्स मस्ट बी प्लेस्ड वेयर एयर सर्कुलेशन इज रिलेटिवली अनऑब्स्ट्रक्टेड एंड येट दे मस्ट बी प्रोटेक्टेड फ्रॉम द डायरेक्ट सन रेज एंड फ्रॉम प्रेसिपिटेशन। एयर टेम्परेचर को मेजर करने के लिए प्रॉपरली हमारे पास जो थर्मोमीटर है उसको आपने इस तरीके से प्लेस करना है कि वहाँ पर जो है एयर सर्कुलेशन जो है रिलेटिवली जो है वो अनऑब्स्ट्रक्टेड हो, यानी कि जो एयर सर्कुलेशन है वो ऑब्स्ट्रक्ट ना हो, और डायरेक्टली जो सन रेज है वो उसके ऊपर जो है ना पड़े, और साथ ही साथ जो प्रेसिपिटेशन है वो भी उसके ऊपर जो है ना पड़े। देयरफॉर थर्मोमीटर आर प्लेस्ड इन वाइट लोवर्ड वुडन बॉक्सेस कॉल्ड इंस्ट्रूमेंट शेल्टर्स।
These shelters are set about 4.5 feet high above the ground. The readings are taken at 8 a.m. and 5 p.m. respectively. जो रीडिंग्स हैं जो इसी वजह से हमारे पास जो थर्मोमीटर है इनको जो है प्लेस किया जाता है वाइट लोड वुडन बॉक्सेस के अंदर और उन बॉक्सेस को हम कहते हैं शेल्टर्स। ये जो बॉक्सेस है जिनको हम शेल्टर्स कहते हैं ये हमारे पास जो है 4.5 फीट अबव द ग्राउंड जो है इसको जो है प्लेस किया जाता है और इसकी जो रीडिंग होती है वो सुबह 8 बजे और शाम 5 बजे ली जाती है। The thermograph with either a bimetallic strip or a metallic tube filled with alcohol or mercury for its thermometric element makes an autograph record for the past 24 hours, week or one month on a ruled chart wrapped around a clock-driven cylinder. जो thermograph है, जो either bimetallic strip या जो है metallic tube फिल्ड जो है अल्कोहलिक अल्कोहल होता है विद अल्कोहल यानी कि आपके पास जो है एक मेटालिक ट्यूब होता है या बाई मेटालिक स्ट्रिप होता है जिसके अंदर अल्कोहल या मरकरी होता है फॉर इट्स थर्मोमेट्रिक एलिमेंट वो जो है ऑटोग्राफ रिकॉर्ड करता है 24 घंटों के लिए वीक के लिए और मंथ के लिए। ये जो है एक चार्ट के ऊपर जो है रूल करता है जो कि एक लॉक ड्रिवन सिलेंडर के ऊपर उसके ऊपर जो है लपेटा होता है और ये उसके ऊपर जो है मूव करके रीडिंग्स जो है नोट करता है अकॉर्डिंग टू द टेम्परेचर। फोर कॉमनली यूज टर्म्स ऑफ टेम्परेचर आर मीन डेली टेम्परेचर नॉर्मल डेली टेम्परेचर मीन मंथली टेम्परेचर एंड मीन एनुअल टेम्परेचर। ये जो है चार कॉमनली यूज टेम्परेचर टर्म्स है जिनको जो है आम कंडीशंस के अंदर जो है आम रूटीन्स के अंदर जो है या कॉमनली इनको जो है यूज किया जाता है। मीन डेली टेम्परेचर क्या है? इट इज द एवरेज मैक्सिमम एंड मिनिमम टेम्परेचर ड्यूरिंग द पास्ट 24 आवर। मीन डेली टेम्परेचर से मुराद ये है कि 24 घंटों के दौरान आपके पास एवरेज मैक्सिमम और मिनिमम टेम्परेचर जो है आपके पास जो है कितना है। नॉर्मल डेली टेम्परेचर कितना होता है? इट इज द एवरेज डेली मीन टेम्परेचर फॉर अ गिवन डे ओवर द पास्ट 30 ईयर पीरियड दैट इज इट इज द मीन टेम्परेचर फॉर अ स्पेसिफिक डे। जो एवरेज डेली मीन टेम्परेचर है ये हमारे पास जो है गिवन डे के लिए होता है फ्रॉम द पास्ट 30 ईयर्स पीरियड और ये जो है इट मीन होता है टेम्परेचर का फॉर अ स्पेसिफिक डे यानी कि खास दिन के लिए। फॉर एग्जाम्पल आपके पास मंडे का दिन है ठीक है सो पिछले 30 साल में मंडे के दिन कितना जो है टेम्परेचर रहा है उसका अगर आप मीन निकालते हैं तो आपके पास जो है नॉर्मल डेली टेम्परेचर कहलाता है मंडे के दिन। इसी तरह ट्यूसडे वेनसडे बाकी दिनों के हिसाब से आप जो है निकालते हैं पिछले 30 सालों का डेटा जो है निकालते हैं फिर कैलकुलेट करते उसका मीन निकालते तो आपके पास जो है नॉर्मल डेली टेम्परेचर कहलाता है। मीन मंथली टेम्परेचर क्या होता है? इट इज द एवरेज ऑफ द मीन मंथली मैक्सिमम एंड मिनिमम टेम्परेचर और इट इज द मीन टेम्परेचर ऑफ द मीन डेली टेम्परेचर ड्यूरिंग द मंथ। हमारे पास जो मीन मंथली टेम्परेचर है ये हमारे पास एवरेज है पूरे मंथ का ठीक है यानी कि आपके साथ जो है पूरे मंथ में मैक्सिमम और मिनिमम टेम्परेचर कितना है तो आपके पास जो है मीन मंथली टेम्परेचर कहलाता है। मीन एनुअल टेम्परेचर क्या होता है? इट इज द मीन टेम्परेचर ऑफ 12 मंथ जो 12 मंथ है अगर आप उसका जो है मीन निकाल ले तो आपके पास जो है मीन एनुअल टेम्परेचर कहलाता है। लैप्स रेट क्या है? लैप्स रेट और वर्टिकल टेम्परेचर ग्रेडियंट इज डिफाइंड एज द चेंज इन टेम्परेचर पर यूनिट डिस्टेंस इन द वर्टिकल डायरेक्शन फ्रॉम द अर्थ सरफेस। लैप्स रेट जिसको हम जो है वर्टिकल टेम्परेचर ग्रेडियंट भी कहते हैं ये हमारे पास जो है चेंज इन टेम्परेचर पर यूनिट डिस्टेंस इन द वर्टिकल डायरेक्शन होता है जो कि फ्रॉम द अर्थ सर्फिस होता है यानी कि अर्थ सर्फिस से अगर आप वर्टिकल डायरेक्शन में जो है डिस्टेंस पर जो है मेजर डिस्टेंस में मूव करते हैं वर्टिकल डायरेक्शन में आप मूव करते हैं तो जो टेम्परेचर चेंज है पर यूनिट डिस्टेंस वो आपके पास कहलाता है लैप्स रेट या टेम्परेचर ग्रेडियंट वर्टिकल टेम्परेचर ग्रेडियंट। एवरेज वैल्यू ऑफ लैप्स रेट इज 3.6 फारेनहाइट पर 1000 फीट दैट इज 304.8 मीटर्स। 304.8 मीटर्स के लिए या 1000 फुट के लिए जो एवरेज वैल्यू ऑफ लैप्स रेट है वो तकरीबन 3.6 डिग्री फारेनहाइट के बराबर होता है यानी कि इतना जो है टेम्परेचर जो है वो
डिक्रीज होता है अगर आप जो है 1000 फुट जो है ऊपर जाते हैं। द ग्रेटेस्ट वेरिएशन इन लैप्स रेट इज फाउंड इन द लेयर्स ऑफ एयर जस्ट अबव द लैंड सरफेस। जो ग्रेटेस्ट वेरिएशन है लैप्स रेट के अंदर वो हमारे पास जो है अकर होती है या हमारे पास मौजूद होती है लेयर्स के अंदर, लेयर ऑफ एयर के अंदर जो कि अबव द लैंड सरफेस होती है, जस्ट अबव द लैंड, यानी कि जैसे आपके जो आपके पास अर्थ सरफेस है उसके बिल्कुल अबव जो आपके पास लेयर ऑफ एयर है उसके अंदर जो है मैक्सिमम वेरिएशन ऑफ लैप्स रेट जो है अकर होती है या फाउंड होती है। द लैप्स रेट्स आर ऑफ 3 टाइप्स डिपेंडिंग अपॉन द टाइप ऑफ वाटर वेपर्स। नंबर 1 ड्राई एडियाबेटिक लैप्स रेट, नंबर 2 वेट दैट इज सैचुरेटेड एडियाबेटिक लैप्स रेट एंड प्यूसुडो एडियाबेटिक लैप्स रेट। ये 3 टाइप्स ऑफ एडियाबेटिक जो है हमारे पास जो है लैप्स रेट्स होती हैं जो कि डिपेंड करती है हमारे पास टाइप ऑफ वाटर वेपर्स के ऊपर। ड्राई एडियाबेटिक लैप्स रेट इट इज द रेट ऑफ चेंज ऑफ टेम्परेचर व्हेन एयर इज नॉट फुली सैचुरेटेड विद वाटर वेपर। सो व्हेन द एयर इज ड्राई इट इज दैट इज द एयर इज नॉट सैचुरेटेड विद वाटर वेपर्स इट इज कॉल्ड द ड्राई एडियाबेटिक लैप्स रेट एंड द एवरेज वैल्यू ऑफ द ड्राई एडियाबेटिक लैप्स रेट फॉर एनी 4000 मीटर्स इज 17.71 डिग्री फारेनहाइट। The next is wet saturated adiabatic lapse rate. When the air is fully saturated, then the rate of change of temperature is called wet adiabatic lapse rate. Means that when the air got fully saturated with water vapors, then the air or the rate of change of temperature is called the wet adiabatic lapse rate. The average value of wet saturated adiabatic lapse rate for 1000 meter is 9.84 degree Fahrenheit. The next type is the pseudo adiabatic lapse rate. After condensed particle have fallen down fully as after a rainfall, then the rate of change of temperature is called pseudo adiabatic lapse rate. So whenever a rainfall occurs, after the rainfall the air becomes dry and at that time the rate of change of temperature is called the pseudo adiabatic lapse rate. The average value is 9.84 degree Fahrenheit per 1000 meters. Now we have an example. The statement is a parcel of air has a temperature of 50 degree Fahrenheit on surface of earth. At a height of 2000 meter, the air becomes saturated. Rainfall occurs and air becomes dry on the leeward side of the mountain. Find out the temperature of this parcel of air at an altitude of 2500 meters on leeward side of the hill. Height of the hill is 3000 meter. So actually we have an air parcel whose temperature is 50 degrees centigrade on the earth surface. At a height of 2000 meter, this air becomes saturated. Rainfall occurs and again this air becomes dry on the leeward side of the mountain. We have to find the temperature of this air parcel at an altitude of 2500 meters on the leeward side of the hill, and the height of the hill is given, which is 3000 meters. So coming to solution, in solution at a temperature of 2000 meters we have 50 degree Fahrenheit. So this is the 50 degree Fahrenheit. We will subtract this value. This value is the dry adiabatic lapse rate value for 1000 meters. That is, this is this one, 17.71 degree Fahrenheit. Multiply by 2000 as the height is 2000 meters and divided by 1000. Because this 17.71 is per 1000 meters. So we will subtract this value from 50 and we will get 14.56 degree Fahrenheit. So at 2000 meters the temperature will be 14.56 degree Fahrenheit. Now to find the temperature at 3000 meters, the temperature at 2000 meter is 14.56. We will subtract this value at 3000 meter as the air become fully saturated.
So for fully saturated or saturated adiabatic lapse rate, the value is average value is 9.84 per 1000 meters. So 9.84 multiplied by 1000, as the height is 1000, 3000 minus 2000 will give you 1000, and it is per 1000 meters, 9.84 per 1000 meters. So you will get the temperature at 3000 meter is 4.72 degree Fahrenheit. Now we have to find the temperature on the leeward side of the mountain at a height of 2500 meters. But as the height of the hill is 3000 meter, so we will add this value with 4.72. This as the, after the rainfall, the air becomes on the hillside, the air is saturated, or after the rainfall, the air is saturated. It is 9.84 after the rainfall, and when the air is saturated, the average value is 9.84 per 1000 meters. Here it is also 9.84 Fahrenheit per 1000 meter. So we will add this value with this 4.72. As this value height is lower than the hill height, so that's why we will add 4.72 with this value, that is 9.84 into 500, as the difference is 3000 minus 2500 is 500 divided by 1000. So we will get the total temperature on the leeward side of the hill at 2500 meter is 9.64 degree Fahrenheit. This is the end of our example 2.2. Here also our today's lectures ends.